नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद साहू एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं V4 विनोवेटिव में। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके उस सवाल का जवाब जो कि कई बार आपके दिमाग में आता है कि आखिर रेलगाड़ी कैसे बिना चूके पटरियां बदल लेती हैं। दोस्तों, रेलगाड़ी या फिर रेल इंजन में पटरी बदलने के लिए कोई स्टीयरिंग नहीं होता है। रेल तो वैसे वैसे चलती है जैसे जैसे उसकी लाइन चलती है। दिन या रात से उसका कोई भी संबंध नहीं है। रेलगाड़ी की पटरी बदलने की जरूरत केवल रोड साइड स्टेशन या फिर बड़े स्टेशनों पर पड़ती है और यह काम एक सांधा यानी कि पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग करता है। सांधा रेल पटरियों की एक ऐसी व्यवस्था होती है जो रेलगाड़ियों को एक पटरी से दूसरी पटरी पर ले जाता है। आपको स्क्रीन पर एक फोटो दिख रहा होगा, उस फोटो में सांधा या फिर पॉइंट्स को दिखाया गया है। आपको बाहरी दो पटरियों के अलावा दो नुकीली सी पटरियां अंदर की तरफ भी दिख रही होंगी। इन्हें स्विच रेल कहा जाता है। एक लेफ्ट स्विच रेल है और दूसरी राइट स्विच रेल है। ये दोनों आपस में एक टाई बार से जुड़ी होती है जिसे विलियम स्ट्रेचर बार कहते हैं। ये दोनों एक साथ चलती हैं। इस प्रकार कभी लेफ्ट स्विच रेल बाहरी रेल से चिपकी होती है और कभी राइट। यदि लेफ्ट स्विच रेल बाहरी रेल यानी कि स्टॉक रेल से चिपकी होगी तो राइट स्विच रेल खुली हुई होगी। इस फोटो में जिस हिसाब से सौंधा सेट है उस हिसाब से रेलगाड़ी राइट ओर की ओर खुली हुई स्विच रेल की तरफ जाएगी और इस तरह से अपनी पटरी बदलती हुई राइट की साइड राइट की ओर चली जाएगी। इसी के विपरीत यदि लेफ्ट की ओर स्विच रेल खुली होगी तो रेलगाड़ी लेफ्ट की ओर चली जाएगी। अब ये समझिए कि ये सौंधा चलता कहाँ से है। आपने देखा होगा कि रेलवे स्टेशन के दोनों ओर एक 2 मंजिला ऊंची सी बिल्डिंग होती है, उसे केबिन कहते हैं। इसी केबिन से ये सांधे चलाए जाते हैं और यहीं से रेलगाड़ी को सिग्नल भी दिए जाते हैं। अब आजकल बिजली के सिग्नल आ गए हैं तो ये सांधा भी एक छोटी सी बिजली की मोटर से चलता है। ये मोटर बिजली की केबिन से जुड़ी होती है। अब आजकल स्टेशन के दोनों ओर की केबिनें भी समाप्त हो गई हैं। अब स्टेशन से एक बिजली के पैनल से ये सांधे और सिग्नल चलाए जाते हैं। तो दोस्तों, ये है पटरी बदलने का पूरा विवरण। आशा करता हूं कि मैं समझाने में आपको सफल रहा हूं कि आखिर रेलगाड़ी पटरी कैसे बदलती है और अपने रास्ते पर कैसे चलती है। उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। V4 विनोवेटिव को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। शुक्रिया।